अमेरिका ने इस पर पेटेंट किया हुआ है कि काली मिर्च को चूसने मात्र से खांसी ठीक हो जाती है। ये तो हमारे देश में लाखों माताओं बहनें रोज करती हैं। सब जानते हैं कि काली मिर्च को चूसो तो खांसी ठीक हो जाती है। उन्होंने पेटेंट करा लिया इसमें, हमें मालूम ही नहीं। अब तो गोमूत्र पर पेटेंट करा ले रहे हैं। तो ये तो लूट रहे हैं हमारी संपत्ति को। हम सो रहे हैं अभी भी कुंभकर्ण की नींद में। तो मैं आपसे कहने आया, जागो, इस भारतीय चिकित्सा व्यवस्था का प्रचार करो।